क्या आप महसूस करते हैं कि सर्दियों में घुटनों, कमर या जोड़ों का दर्द बढ़ जाता है? इसकी वजह है ठंड में नसों का सिकुड़ना और विटामिन डी की कमी। जब शरीर को धूप कम मिलती है तो हड्डियां कमज़ोर होने लगती हैं, जिससे दर्द, अकड़न और चलने फिरने में परेशानी हो सकती है। इससे बचने के लिए रोज़ 15-20 मिनट धूप लें, हल्की स्ट्रेचिंग करें और गर्म चीज़ों का सेवन करें। हल्दी वाला दूध और गर्म तेल से मालिश जोड़ों के लिए फ़ायदेमंद होती है। इसी तरह की वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और हमें फॉलो ज़रूर कर लें। जय हिंद।